दोस्तों आज आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ फोर्स हुक का एक इंजन जो कि होंडा का है। आपको ये है, इसका मतलब फोर्स हुक मतलब ये है इंटरनल कम्बशन इंजन जो कि पेट्रोल यूज होता है। इसका फोर्स हुक का मतलब है फोर साइकिल, जैसा कि सक्शन, कंप्रेशन, एक्सपांशन एंड एग्जॉशन। और ये ग्रास कटिंग मशीन है और ये बहुत आसानी हो जाता है ग्रास कटिंग के लिए। और इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।